नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित तिवारी आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल नॉलेज एकेडमी बाई रोहित सर में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लगातार अच्छी चल रही होगी। ध्यान दें, क्या ध्यान देना है कि जूनियर असिस्टेंट 1262 की टाइपिंग 19 दिसंबर से शुरू है। 19 दिसंबर से शुरू है, ठीक है। आज हो रही है 17 दिसंबर। क्या हो रही है? 17 दिसंबर। आज 17 दिसंबर हो रही है। कल छोड़ करके परसों से आपकी टाइपिंग स्टार्ट है। ध्यान दें, कल 18 दिसंबर शाम को 3 बजे हमारी एक क्लास पड़ेगी। शाम को 3 बजे क्लास पड़ेगी। आप लोग मतलब एक वीडियो पड़ेगा जो 1262 की टाइपिंग से रिलेटेड होगा। देखिए, कोई रूल कोई चीज हम नया चीज फॉलो नहीं कराएंगे, लेकिन कुछ तरीके बताएंगे, कुछ ट्रिक बताएंगे कि आपकी टाइपिंग की स्पीड और अच्छी हो सके और वहां पे आप पास होके आए। तो सभी लोग शाम 3 बजे कल जुड़े, हमसे मिले, या तो हम लाइव आएंगे या तो पहले से रिकॉर्ड करके आपको वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। तो आप सभी देखें और वीडियो को पूरा देखें, आपका मनोबल कहीं ना कहीं थोड़ा सा बढ़ेगा। तो ये वीडियो कल 18 तारीख को, क्योंकि परसों से आपकी टाइपिंग स्टार्ट है। और ध्यान दें, 19 दिसंबर से लगातार हमारे साथ जुड़े रहे। प्रतिदिन आपको कुछ ना कुछ नया एक्सपीरियंस दिया जाएगा। जो बच्चे टाइपिंग करके आएंगे उनसे बात की जाएगी, उनके द्वारा जो बताया गया तरीका है वो आपको बताया जाएगा। इसलिए जो भी चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें, क्योंकि जो भी नया वीडियो आए आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। ध्यान दें, वीडियो को अंत तक देखना जरूरी होता है। स्किप मत क्या करें, भले ही उसको इनटू में करके देखा करें, लेकिन वीडियो को देखा करें। हम आज की चर्चा 1262 पे इतने ही करेंगे, ये है, ठीक है। इसके अलावा चर्चा क्या करेंगे? जूनियर असिस्टेंट 5512 वैकेंसी और जूनियर असिस्टेंट 2702 वैकेंसी के बारे में, ठीक। ध्यान दें, आपके लिए आपको जैसे 1262 वैकेंसी वालों के लिए टाइपिंग के बारे में कुछ पता नहीं था, मतलब जैसे वो टाइपिंग कर रहे थे, अच्छी टाइपिंग कर रहे थे, लेकिन जब उनका एडमिट कार्ड आया तो एडमिट कार्ड के नीचे कुछ इंस्ट्रक्शन लिख के आए, उससे वो लोग परेशान हो गए। उनकी स्पीड जहां ज्यादा थी वहां थोड़ी थोड़ी कम होती गई और वो लोग परेशान होते गए। क्या था पहले? क्या नियम था? बैक स्पेस का यूज आप कर सकते थे। बैक स्पेस का आप आज भी यूज कर सकते हैं। बस उन्होंने क्या किया, एक इंस्ट्रक्शन लिख दिया कि एक वर्ड के जो वर्ड आप टाइप कर रहे हैं वो और उसके पहले वाला वर्ड ही आप करेक्ट कर सकते हैं बैक स्पेस के द्वारा। आप पहले भी ऐसा ही करते थे, कि जो वर्ड आप टाइप कर रहे हैं आपको पता चल जाता था कि हमने गलत लिखा है, या आपने क्लिक किया पीछे वाला हाईलाइट हो गया तो आप बैक में जाकर के उसको भी सही कर देते थे, बस इतना ही था। और इसके पहले दूसरे चौथे पांचवें या पिछली लाइन में नहीं जाकर के सही करते थे। ध्यान दें, लेकिन उन्होंने जब इंस्ट्रक्शंस लिखे, इस चीज को उसमें नोटिफाई कर दिया, उसमें लिख दिया, तो लोगों के दिमाग में यह आ गया कि क्या बैक स्पेस का यूज नहीं होगा या बैक स्पेस 2 ही बार होगा। ऐसा कुछ नहीं है। पहले कुछ नहीं लिखा था, पहले बैक स्पेस का यूज हो रहा था। दूसरी बात, पहले क्या था, आपकी एक्यूरेसी कितनी भी हो, आपकी नेट स्पीड 30 होनी चाहिए, इंग्लिश की 30 और हिंदी की 25, ठीक है। आपकी एक्यूरेसी कुछ भी हो, लेकिन अब क्या कहा है? ध्यान दें, एक चीज ये भी है, देखिए पिछला और अगला अभी में कुछ अंतर नहीं है। बस अंतर है क्या, पहले क्या होता था, जिनकी स्पीड 30 31 32 पहुंच रही है, 30 31 32 पहुंच रही है, वो हो सकता है बॉर्डर में हो सकता है अगर उनकी एक्यूरेसी पूरी नहीं है, अगर उनकी एक्यूरेसी पूरी नहीं है तो वो बाहर हो सकते हैं, वो टाइपिंग में क्वालिफाई नहीं हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर उनकी क्योंकि कहा है कि एक शब्द अगर आपने गलत किया, देखिए वो अपने एक शब्द को शब्द समझ लिया, हो सकता है उस शब्द में आधी गलती हो या दूसरी शब्द में आधी गलती हो, तो तब एक गलती मानी जाएगी। आपने 2 शब्द के 10 तुरंत ही कम कर दिए, 10 शब्द गलत कर दिए। यहां पे थोड़ा सा सोचने का विचार है, ठीक है। तो अब पहले अगर आपकी 40 की स्पीड है तो ऑटोमेटिक आपकी एक्यूरेसी पूरी 100% होगी। 50 की स्पीड है तो वाली 100% ही होगी,
अगर 40 है तो हो सकता है 99% हो। तो एक या दो गलती तो वो माफ कर ही रहा है। अंतर बस इतना है, बाकी कुछ अंतर नहीं है। अब जो ये लोग ध्यान दें, ये लोग ध्यान दें, आप ये समझ लिए जरूरी नहीं है कि जो नोटिफिकेशन, जो इंस्ट्रक्शन 1262 वालों के लिए है, वो भी यही इंस्ट्रक्शन इन लोगों के लिए फॉलो हो। अब चेंज हो सकता है। देखिए हर बार देख रहे हैं सिलेबस चेंज होता है, पैटर्न चेंज होता है। अभी आपने देखा कि एग्जाम जो एक्सरे टेक्नीशियन का था उसमें पैटर्न चेंज किया है। हम आपको पैटर्न बताएंगे कि पैटर्न क्या है, इसलिए कहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है। अब इसमें इंस्ट्रक्शन दूसरे कर सकते हैं। आपको इतनी तैयारी करनी है 1262 से सीख करके, 1262 के छात्रों से सीख करके आपको अभी से अपनी तैयारी करनी है, ताकि बाद में कोई वो ना रहे, क्योंकि इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा। 5512, 2702 और ये दोनों वैकेंसियां 25 में, 2025 में लास्ट तक क्लियर हो जाएंगी 101%। 100 से ज्यादा तो कुछ नहीं होता, लेकिन 100% 2025 में दोनों वैकेंसियां क्लियर हो जाएंगी। वहीं 55 लेखपाल की वैकेंसी भी आने वाली है। और ध्यान दें, अब आप एक काम करिए, जो ये वाले छात्र हैं जो अभी 1262 में नहीं है, सिर्फ इन दोनों वैकेंसी में है और टाइपिंग कर रहे हैं, तो आप एक काम करिए, बैक स्पेस का यूज बिल्कुल भी मत करिए। बैक स्पेस को डिसेबल कर दीजिए। हो सकता है आगे इंस्ट्रक्शन में आ जाए इन वाली वैकेंसी के टाइम में कि बैक स्पेस का यूज नहीं होगा, हाईलाइट का यूज नहीं होगा। अगर बैक स्पेस का यूज नहीं करवाया तो हाईलाइट वर्ड नहीं होगा, और अगर बैक स्पेस का यूज करवाएंगे तो वर्ड हाईलाइट होगा। तभी आपको पता चलेगा कि हमने गलत टाइप किया या सही टाइप किया। तो ये वाले 2702 वैकेंसी, 5512 की वैकेंसी वाले छात्र अभी से अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दें थोड़ी थोड़ी, क्योंकि आप सीख जाएं कि हम अगर हमारा पेपर हो जाए, पेपर के बाद हमें 2 महीने का भी समय मिल जाए, 1 महीने का भी समय मिल जाए, तो हम अपनी स्पीड दोगुनी कर सकते हैं। आप 20, 25, 18, 20, 25 इतनी सीख जाइए, ताकि आपको वर्ड सीख, फिर बाद में वर्ड सीखना ना पड़े, आपको कोई अक्षर सीखना ना पड़े, ये ना ढूंढना पड़े आपको कीबोर्ड में देख करके ए कहाँ है, डी कहाँ है, एस कहाँ है, एफ कहाँ है, का कहाँ है, खा कहाँ है। आप इतना सीख जाइए कि इन सब चीजों को कमांड कर सके, ताकि आपका पेपर जब भी हो, पेपर के बाद जब भी आपकी टाइपिंग की डेटा है, उससे पहले आप 40-45, अगर आपकी स्पीड इंग्लिश की 45 पहुंच रही है और हिंदी की स्पीड 35-40 पहुंच रही है, तो आप ये समझ लीजिए आपको कोई भी इंस्ट्रक्शन, दुनिया का कहीं का भी इंस्ट्रक्शन दे दिया जाएगा, आपकी स्पीड जरूर निकलेगी, जरूर निकलेगी। यही मैं 1262 के छात्रों को कहना चाहता हूं कि अगर आपकी स्पीड 45, 40-45 आ रही है, इंग्लिश में 40-45 आ रही है, तो ये इंस्ट्रक्शन भूल करके आप अपनी सिर्फ टाइपिंग पे ध्यान दें। ठीक है, देखिए टैब का जो है ये मैं बाद में बात करूंगा, अभी आप सिर्फ इन पे ध्यान दें कि ये लोग भी छात्र सतर्क रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।